कैसी है? स्कूल के बारे में मैं यही कहूँगी, स्कूल आज खुले हैं, लेकिन जिन स्कूलों के अंदर जो ज़हर आब पानी है स्कूल, उन स्कूलों को फ़िलहाल बंद किया गया। और जिन स्कूलों में अभी जो लोगों को घरों से निकाला गया, जहाँ पानी आया था, वो भी कहीं कहीं स्कूलों के अंदर उनको शेल्टर दिया गया है, वो स्कूल बंद है। और जब तक ये स्कूलों में जहाँ पानी आया है सफाई नहीं होगी ठीक से, हम मुतमईन नहीं होंगे कि बच्चे यहाँ आ सकते हैं, बच्चों को पढ़ाई में कोई हर्ज नहीं होगा, बच्चों के सेहत पे कोई असर नहीं पड़ेगा। उस वजह से कुछ स्कूल्स हैं जो हमने आज भी बंद रखे हैं, लेकिन ओवरऑल जो स्कूल हैं वो आज खुले हैं। शुक्रिया।